इंतजार पड़ा भारी, घर बनवाना अब और महंगा हो गया है। बीते कुछ महीनों से सरिया के दाम जो है लगातार गिर रहे थे, लेकिन अब एक बार फिर से उछाल देखने को मिल रहा है। दाम एक बार फिर से बढ़ गए हैं। दिल्ली से लेकर मुंबई तक सरिया के बाहु बढ़ गए हैं। अगर आप घर बनवाने की प्लानिंग कर रहे हैं तो ये खबर आपके बजट को हिला सकती है। जी हाँ, सरिया सिर्फ घर की मजबूती की रीढ़ नहीं बल्कि कंस्ट्रक्शन कॉस्ट का बड़ा हिस्सा भी है। सरिया सस्ता, खर्च कम, सरिया महंगा, खर्च ज्यादा। घर बनाने से पहले एक बार सरिया के लेटेस्ट ट्वीट जरूर चेक कर लीजिए।